घने जंगल के दिल में, जहाँ कभी हवा भी डर के बिना बहती थी, वहाँ रहता था एक लंबा बेहद ताकतवर गोरिल्ला। उसका नाम था कोरू। कोरू की बाहें पेड़ों जितनी मोटी थी, उसकी आंखों में आग नहीं, दर्द था। जब वो चलता, धरती कांप उठती। जंगल उसे पहचानता था और अब उससे डरता था। लेकिन कोरू हमेशा ऐसा नहीं था। कभी वो जंगल का रक्षक था। नदियाँ सुरक्षित थी, जानवर बेखौफ थे और पेड़ उसकी छाया में जिंदा रहते थे। फिर इंसान आए, उन्होंने पेड़ काटे, जंगल जलाया, जानवरों को मारा और एक रात उन्होंने कोरू का परिवार छीन लिया। आग, धुआं, चीखे और सुबह सिर्फ राख बची। उस दिन कोरू के अंदर कुछ मर गया। अब जब वो जंगल में चलता तो वो तोड़ता था। पेड़ उसकी मुट्ठियों में चटक जाते, चट्टानें उड़कर दूर गिरती, उसकी दहाड़ आसमान को फाड़ देती। जंगल रोता था, जानवर भागते थे। कोरू अब रक्षक नहीं था, वो विनाश था। फिर एक दिन एक पेड़ गिराते हुए कोरू ने एक आवाज सुनी, एक कमजोर डरी हुई आवाज। टूटी डालियों के नीचे एक नन्हा हिरण फंसा था, कांपता हुआ। कोरू रुक गया, उसकी उठी हुई मुट्ठी थम गई। जंगल सांस रोककर देख रहा था। धीरे, बहुत धीरे कोरू ने डालियां हटाई। हिरण भाग गया और कोरू की आंखों में आंसू भर आए। उसे याद आया कि वो कौन था। उसे दिखा कि उसका गुस्सा उसी जंगल को मार रहा था जिसे वो बचाना चाहता था। उसने एक आखिरी दहाड़ लगाई, गुस्से की नहीं, दर्द की। उस दिन के बाद कोरू बदल गया। वो पेड़ तोड़ता नहीं, उनके सामने खड़ा हो जाता। वो इंसानों को भगाता, पर जंगल को फिर कभी चोट नहीं पहुंचाई। धीरे धीरे जंगल फिर से जिंदा हुआ और उसके बीच खड़ा था एक लंबा ताकतवर गोरिल्ला, जो कभी विनाश था और अब पछतावे से भरा रक्षक। जंगल आज भी कांपता है जब कोरू चलता है, लेकिन अब उम्मीद से।